हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है नीचे और फेसबुक ऐप को खोजना है। देखिए, थोड़ा ही नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर देखिए, यहाँ पर क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। तो ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। और अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है फेसबुक। तो देखिए, फेसबुक ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक करके चेक कर लेना, यहाँ पर इसका अपडेट तो नहीं आया है। अगर यहाँ पर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। तो हमने अपडेट कर रखा है। इतना चेक करने के बाद अब बैक आना है और अब फेसबुक को ओपन करना है और अब देखिए, जो भी स्टोरी रहेगा उस पर क्लिक करना है। तो देखिए, इस तरह से साउंड आएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कोई भी फ़ोन हो आप इस तरह सही कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।